हेलो दोस्तों, सावन के शुभ अवसर पर हम लोग आज से धरती माँ के लिए एक अच्छा काम करने जा रहे हैं। आपका हर कमेंट, हर सब्सक्राइब, हर फॉलो एक नए पेड़ को जन्म देगा। आज से हम लोग 10 फॉलो पे एक पेड़ लगाएंगे। ये हरसिंगार का पेड़ अभिजीत वर्मा के नाम से हमें लगाया है। 10 फॉलो पे हम लोग एक पेड़ लगाएंगे। तो कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए। जिसको जिसको भी पेड़ लगवाना है अपने नाम से कमेंट करिए। थैंक यू।